और मोटरसाइकिल का काम खैर से हो गया शुरू। मीटर तो ओके कर दिए, मीटर ऑफ हुआ था, मीटर ठीक कराना है। इस सीट के साथ तो उस्मान भाई अपना कुछ सीन सेट करेंगे। उस्मान भाई क्या करोगे सीट के साथ? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है सबका? ठीक ठाक हो? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ। आज बहुत दिनों के बाद तकरीबन यूट्यूब के हिसाब से तकरीबन मैं 55 डेज़ बाद जो है मैं एक व्लॉग बना रहा हूँ, जिसमें आज मैं ये कर रहा हूँ कि मेरी जो है मोटरसाइकिल जो है थोड़ी सी ख़राब हुई हुई है। इसकी सीट टूटी हुई है, सीट, और इसकी इंजन में थोड़ा सा काम है, हैंडल वगैरह ठीक करवाना है। इसकी लाइट ज़रा ख़राब हुई है, लाइट ठीक करवाता हूँ। और थोड़ा टका टुका का और काम है, तो ये करवाता हूँ। और इंशाल्लाह आप लोगों से मैं मिलता हूँ। मैं जाता हूँ अभी तरना फार्म, वहाँ जाके मोटरसाइकिल ठीक करवाता हूँ। जाना तो शहर से, लेकिन शहर में थोड़ी नाकाबंदियाँ चल रही हैं। इस मोटरसाइकिल का देखें नंबर भी नहीं लगा हुआ, तो मसला बन जाएगा। तो इंशाल्लाह मैं जाता हूँ, फिर मैं आप लोगों से वहाँ पे मिलता हूँ। हाँ जी, तो व्यूअर्स, मैं इस टाइम आ गया हूँ उस्मान भाई की तरफ, और मोटरसाइकिल का काम खैर से हो गया शुरू। मीटर तो ओके कर दिए, मीटर ऑफ हुआ था, मीटर ठीक कराना है। इस सीट के साथ तो उस्मान भाई अपना कुछ सीन सेट करेंगे। उस्मान भाई क्या करोगे सीट के साथ जी? पट्टी ठीक करेंगे, पट्टी टूटी है। अच्छा, उस्मान भाई कह रहे इसकी यहाँ पे कोई पट्टी टूटी हुई, पट्टी इसकी ठीक करेंगे। और अभी फ़िलहाल मोटरसाइकिल के पेट्रोल का ख़र्चा कम कर रहा हूँ कि पेट्रोल बहुत ज़्यादा खाती है ना ये मोटरसाइकिल। फिर इंशाल्लाह आप लोगों से मैं थोड़े 5-10 मिनट बाद मिलता हूँ। A few inches later. हाँ जी, तो हम खैर से भी आ गए हैं मोटरसाइकिल को सर्विस डेक। मोटरसाइकिल को थोड़ा सा सर्विस करवाता हूँ, फिर इंशाल्लाह आप लोगों से मैं मिलता हूँ कि मोटरसाइकिल का क्या बनता है ना। थोड़ी गंदी है, अभी इतनी अच्छी हालत नज़र नहीं आ रही। कैमरे में तो चलो कुछ गुजारा कर रहा होगा, लेकिन मोटरसाइकिल जो है बहुत ज़्यादा गंदी है। अभी उसमें इतना काम नहीं करा सके थे क्योंकि वो सामान उनके पास ख़त्म हुआ था। तो उस्मान भाई ने फिर क्या कहते, फिर सामान आए तो फिर किसी टाइम पे ले आना। तो इंशाल्लाह ये सर्विस करता हूँ, फिर मैं आप लोगों से मिलता हूँ। A few moments later. जी, तो व्यूअर्स, खैर से मोटरसाइकिल हो गई है सर्विस, बड़ी साफ़ सुथरी हो गई है खैर से। और बस इसमें ज़रा सा डीज़ल लगवाता हूँ, तो डीज़ल के बाद इंशाल्लाह थोड़ी और साफ़ सुथरी हो जाएगी। इसमें जो ये आवाज़ वगैरह होगी ना, जो चलने में थोड़ा स्पीड ब्रेकर से अगर गुजरती है तो थोड़ी आवाज़ करती हैं शाखें वगैरह, तो इसकी शाखें बिल्कुल खामोश हो जाएंगी। और इंशाल्लाह अब से ज़िंदगी रहे, अल्लाह ने किया खैर, तो मैं आइंदा वीडियो जो है आप लोग इंशाल्लाह इस कैमरे पे आप देखेंगे। A few inches later. तो खैर से भी बस मैं भी आ गया हूँ घर, और मोटरसाइकिल बहुत मज़ेदार सर्विस होने के बाद अच्छा लुक दे रही है। बहुत ज़्यादा गंदी हुई थी, मेरा घर में धोने को बिल्कुल मज़ा ही नहीं आ रहा था मुझे। तो अब मैं आप लोग को फाइनली इसकी जर्सी लुक दिखाता हूँ। ले चेक करो, खूब मज़ेदार किस्म की साफ़ सुथरी हो गई है। ये स्टैंड लगाने के बाद जो है मोटरसाइकिल को ज़रा हया में आ गई है मोटरसाइकिल थोड़ी सी। और इस तरफ चेक करें, सूरज डूब रहा है, लेकिन वो रोशनी इतनी मज़ेदार पड़ी हुई है ना कि बहुत प्यारा व्यू दे रही है। मैं तो घर में नीचे खड़ा हूँ, छत पे जाऊँगा तो फिर और प्यारा व्यू देगी। और बस इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा, और इंशाल्लाह ज़िंदगी रहे तो आइंदा इन्हीं पहले मैं आप लोग को बताया कि इंशाल्लाह आगे भी इसी मोबाइल पे, इसी कैमरे पे इंशाल्लाह वीडियोस आएंगी। और अगर वीडियो थोड़ी लंबी ना हो तो माज़रत, और अगर लंबी हुई भी तब भी माज़रत। तो मुझे दीजिए इजाज़त बहुत सारी दुआओं के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।